हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका मेरे इस नए वीडियो में। दोस्तों आप देख सकते हैं कि ये मेरे पास आया है पल्सर 150 एएस का क्रैंक, ठीक है, जो कि 4 वाल वाला होता है 150 एएस। उसका क्रैंकिंग आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा प्ले है। तो इसको रिपेयर करना है, आपको दिखा दे। देखिए बहुत बुरे तरीके से ये क्रैंक ख़राब हो चुका है और इसका बेरिंग भी ख़राब है। तो ठीक है, तो सब कुछ इसी एक वीडियो में आपको बताऊंगा और सिर्फ 2 से 3 मिनट के अंदर या 5-4 मिनट के अंदर आपको मैं जो है ये क्रैंक रिपेयर करके दिखा दूंगा। तो देखिए, जैसे मैंने अभी इसका बेरिंग निकालना है। बेरिंग निकालने के लिए पुलर हमारे पास है। इस पुलर की मदद से हम इसकी बेरिंग को रिमूव करते हैं। पहले इसका बेरिंग इस तरीके से निकालना होता है। जब ये हमारा बेरिंग निकल जाएगा उसके बाद हम इसमें कनेक्टिंग डालेंगे, ठीक है। तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। तो फाइनली हमने दोनों बेरिंग को निकाल लिया है। एक साइड में ये बेरिंग लगता है मैग्नेट साइड, ठीक है, और ये बेरिंग इस साइड में लगता है जिस साइड में केम चेन भी होता है और केम चेन का गियर भी लगता है, ठीक है। तो अब इस कनेक्टिंग को हम बाहर करते हैं। पहले तो बाहर करने के लिए ले चलते हैं इसको प्रेस मशीन पे। प्रेस मशीन पे रख करके इस तरीके से रख देना है, ठीक है। रखने के बाद ऊपर से एक पिन रखेंगे लंबा सा, उसके बाद प्रेस को दबाएंगे तो ये बहुत आसानी से इजली तरीके से निकल जाएगा। कुछ लोग इसको हथौड़ी से मार करके निकालते हैं, हम्मर से। दोस्तों हम्मर का इस्तेमाल मैं नहीं करता हूँ कभी भी कनेक्टिंग बनाते समय, ठीक है। तो आप देख सकते हैं एक पल्ले को हमने साइड रख कर दिया है, निकाल दिया है। अब ये बेरिंग और ये कनेक्टिंग इसके अंदर है। ये क्रैंक रॉड है और उसके बाद ये बेरिंग है अंदर का, ठीक है। तो अब बचा हमारा ये पिन। तो चलिए इस पिन को भी हम बाहर पहले निकाल लेते हैं, ठीक है। पिन को बाहर निकालने के लिए उसको जस्ट उसके उल्टा रख देना है। रखने के बाद सेम उसी प्रोसेस से इसको रखना है। रखने के बाद ठीक है, एक पिन भी दबा करके निकाल लेना है। तो फाइनली देख सकते हैं आप, हमने पिन जो है निकाल लिया। अब आप देख रहे हैं दोनों पल्ला खाली हो चुका है, ठीक है। अब इसको निकालने के बाद हम क्या करेंगे, इसका जो है इसकी धुलाई करेंगे। सबसे पहले इसको वॉश करेंगे, अच्छी तरीके से इसको क्लीन कर लेना है। क्लीन करते समय आपको एक बात का ध्यान रखना है कि ये जो सुराख आपको दिख रहा है, ये वाला सुराख, इसमें थोड़ा सा ऑयल डालेंगे, ठीक है। मट्टी का तेल इसके अंदर डालेंगे तो ये देख सकते हैं आप अंदर से निकल रहा है, ठीक है। तो मतलब इसका रास्ता जिससे ऑयल सर्कुलेट होता है वो बिल्कुल साफ़ होना चाहिए, क्योंकि अगर साफ़ नहीं रहा तो बाद में जा कर के ये क्रैंक सीज हो जाएगा, क्योंकि अंदर ऑयल नहीं जाएगा। तो हमने इसको अच्छी तरीके से साफ़ कर लिया है, ठीक है। जब साफ़ हो गया ये हमारा, तो अब ये जो सुराख दिख रहा है यहाँ से और यहाँ तक ये साफ़ हो चुका है। अब हम ले चलते हैं प्रेस मशीन पे और हम लगाते हैं इसमें क्रैंक, ठीक। कनेक्टिंग रॉड हम इसके अंदर फिट करते हैं। अब कनेक्टिंग रॉड फिट करने के लिए ये जो आपको देख रहे हैं ये सुराख इसके अंदर है, और ये मतलब ये पिन और बेरिंग और ये कनेक्टिंग, ठीक है, ये नया है। तो हम इसको पहले घिसाई करेंगे, ठीक है। तो इसको घिसाई करने के लिए हम ग्राइंडर मशीन का इस्तेमाल करेंगे। हाथ वाला ग्राइंडर है मेरे पास, तो इसी पे रख करके इसको घिस देते हैं। इस तरीके से घिस लेना है आपको। पिन को थोड़ा सा घिसना ज़रूर, क्योंकि इससे क्या होगा कि आपका जो पिन बैठेगा तो एक साइड से माल नहीं बाहर निकालेगा। तो जिससे क्या होगा कि अगर बिना घिसे आप डाल देते हैं तो मुमकिन है कि आपका जो है क्रैंक का एलिमेंट ना मिल पाए, ठीक है। क्योंकि जब एक साइड से दब जाएगा, एक किनारी से दब जाएगा तो एलिमेंट मिलाने में तकलीफ़ होगी, ठीक है, बैलेंस नहीं मिल पाएगा। तो अब हमने घिस लिया है इसको। अब इसको हम इसके अंदर डालते हैं। डालने से पहले ये जो सुराख दिख रहा है ये सुराख, ठीक है। उसके बाद आपको मैं पिन में दिखा देता हूँ अभी। ये जो पिन में सुराख दिख रहा है और ये सुराख मैच करना चाहिए, ठीक है, सेम मैच करना चाहिए। उसी जगह पे रखना है आपको, ठीक है, क्योंकि अंदर जो ऑयल आएगा इसी रास्ते से आएगा। उसके बाद इस तरीके से ऊपर एक पिन रख ले। रखने के बाद अब इसको दबाएंगे तो हमारा ये बैठ जाएगा। देखिए यहाँ पर रख लिया हमने। रखने के बाद अब हम इसको दबाते हैं तो हमारा ये जो पिन है बहुत ही आसानी से अंदर बैठ जाएगा। छोटा सा वीडियो है, बहुत लंबा वीडियो नहीं बनाया हो, शॉर्टकट में आपको बताने की कोशिश करूंगा, ठीक है। क्रैंक का मतलब रिपेयर कैसे किया जाता है। तो हमारा ये पिन जो है बैठ चुका है, ठीक है। तो हम इसके अंदर डालेंगे इसका बेरिंग और ऊपर से डालेंगे कनेक्टिंग रॉड। अब ये डंडी इसके ऊपर हमने रख दी है। अब रखने के बाद हम इसको देखिए बिल्कुल फ्री है। अब हम इसमें क्या करेंगे, दूसरे वाले पल्ले में इसको बैठा देंगे। इस तरीके से इसको रखेंगे और इसको ऊपर से रखेंगे। देखिए इस तरीके से ऊपर से रखने के बाद हम अगर प्रेस करेंगे तो ये बैठ जाएगा इस तरीके से। थोड़ा सा प्रेस को खोल लेता हूँ। देखिए ऐसे रख करके आपको ठोक करके इसको बैठा दबा करके बैठा देना है, ठीक है, ऐसे। अब हम इसको प्रेस को दबाएंगे तो हमारा ये बैठता चला जाएगा। ये बैठ रहा है, आप देख पा रहे होंगे।
देखिए, तो ये हमारा क्रैंक जो है बैठ चुका है, दोनों तरफ से बिल्कुल परफेक्ट हो चुका है। ठीक है, तो अब हमारा ये क्रैंक बन करके तैयार हो चुका है। अब इसमें हम बेरिंग लगाएंगे, उसके बाद इसका एलिमेंट मिलाएंगे। ठीक है, तो वो नेक्स्ट वीडियो में आपके दिखाएंगे। फिलहाल वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब।